कहाँ से अंदर होना, कहाँ से क्या होना वो मुझे नहीं पता है। ये देखो भाई, कहाँ जाना है? लेफ्ट राइट। बंदा थोड़ा सुन हो गया गाइस हमारा पीछे, पूरा लेफ्ट। भैया आराम से। व्हीली मारी अभी हमने छोटी सी, प्रॉपर व्हीली मारते लंबी सी रोड मिलेगी ना, यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज्यादा। भाई रुक जा भाई, थोड़ी सी रोड चाहिए बस हमें। हट हट व्हीली मारता हूँ।